औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरशाद हेल्थ सेंटर की तरफ से है कि इरशाद सैन तमाम नादरीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी वीडियो है खराटों के बारे में कि अक्सर दोस्तों को, अक्सर फ़ीमेल को जिनको रात को सोते वक्त खराटे आते हैं, इन खराटों के लिए एक बेहतरीन नुस्खा बताऊंगा, एक बेहतरीन घरेलू टोटका बताऊंगा जिसके इस्तेमाल करने से चंद दिन के अंदर अंदर ही इंशाअल्लाह खराटों का ख़ात्मा हो जाएगा और वो पुरसकून ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देंगे और पुरसकून नींद सोना शुरू कर देंगे। मेरे भाइयों, चूँकि खराटे एक बहुत ही ख़तरनाक और मुहलक बीमारी है, अगर किसी को जो लग जाती है तो उसकी वजह से पूरी फैमिली डिस्टर्ब हो जाती है, घर के बाकी लोग भी डिस्टर्ब हो जाते हैं, वो भी प्रॉपर अपनी नींद सो नहीं सकते और पूरी फैमिली इस तरह से प्रॉब्लम का शिकार हो जाती है। मेरे भाइयों, इन खराटों को दूर करने के लिए, इन खराटों को ख़त्म करने के लिए एक बेहतरीन नुस्खा बताऊंगा जिसके इस्तेमाल करने से अल्लाह पाक उनको शिफा अता फरमाएंगे। इसकी बहुत सी वजूहत होती हैं खराटों की मेरे भाइयों। हार्ट की वजह से भी इन खराटों के मुख्तलिफ मसाइल पैदा होते हैं और खराटे आना शुरू हो जाते हैं। जिन लोगों को सांस के मसाइल होते हैं, सांस की बीमारियां होती हैं, ख़ास तौर पर जिन मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों को बलगम और रेशा, बलगम केरा गिरता रहता है गले में, इस वजह से भी अक्सर दोस्तों को खराटे आना शुरू हो जाते हैं। नंबर 3 पर जिन लोगों के जिस्म के अंदर बहुत शदीद खुश्की पैदा हो गई होती है, इस वजह से भी खराटे आना शुरू हो जाते हैं। और नंबर 4 पर मैदे की मुख्तलिफ बीमारियों की वजह से भी खराटे आने की वजूहत पैदा होती हैं मेरे भाइयों। कि जिन लोगों का मैदा ख़राब रहता है, मैदे के अंदर तेज़ाबियत रहती है, कब्ज़ रहती है, मैदे के अंदर खुश्की हो गई होती है, इस वजह से भी खराटे आना शुरू हो जाते हैं। और अब आखिर में इन खराटों को ख़त्म करने के लिए एक बेहतरीन नुस्खा बताने वाला हूँ, नोट फरमा लें मेरे भाइयों। सिर्फ 4-5 चीज़ें हैं, किसी भी करीबी पंसार स्टोर से आपको बआसानी मिल जाएंगी। नुस्खा नोट फरमा लें। नंबर 1 पर है गोल सुर्ख लेना है 20 ग्राम। नंबर 2 पर है तुख्मे काशनी लेनी है 20 ग्राम। नंबर 3 पर जो खार लेना है 20 ग्राम। और नंबर 4 पर कलमी शोरा लेना है 50 ग्राम। 4 किस्म की चीज़ें हैं मेरे भाइयों, किसी भी करीबी पंसार स्टोर से ले लें, इनको मिक्स कर लें और आधा चम्मच आपने इस्तेमाल करना है। रात को खाना कम खाना है, खाना खाने के बाद इसको पानी के साथ, दूध के साथ या चाय के साथ इस्तेमाल करवाएं और चंद दिन के अंदर अंदर ही आप देखेंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह पाक के करम फजल से आहिस्ता आहिस्ता खराटे का आना ख़त्म हो जाएंगे और वो पुरसकून आराम से सोना शुरू कर देंगे। अल्लाह पाक उनको शिफा अता फरमाएंगे। मेरे भाइयों, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, आगे दोस्तों को शेयर करें, बेल आइकन के बटन को दबा दें। अल्लाह पाक आपको और आपकी फ़ैमिली के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए।